तो गाइस आज हम बना रहे हैं चिकन बर्गर। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो गाइस ये जो मैंने चिकन फ्राई किया है ये मैंने पहले रेसिपी चिकन शॉर्मा में दे चुकी हूँ। आप मेरे इनबॉक्स में जाकर देख सकते हैं। और मैंने ब्रेड ली है, ब्रेड को काट देते हैं पहले। गाइस तो बहुत यम्मी लग रहा है। अब मैं इसको टमाटर केचप लगा लेती हूँ, अप्लाई कर देती हूँ। हमने इस पे खीरा रख देना, अच्छे से फ्राई कर देना इस पे। केचप बहुत पसंद है इसलिए हम इस पे थोड़ा सा और केचप डाल देते हैं। ये रेसिपी बच्चों के लिए बहुत बेस्ट है। उसके बाद टमाटो, तो गाइस हमारा एक रेडी है। अब देख सकते हैं। अब इसी तरह हम दूसरा बनाना शुरू कर देते हैं। तो फ्राई कर देते हैं। ये बहुत आसान रेसिपी है, ये 2 मिनट में तैयार हो जाती है। ये बच्चों को आप लंच में भी दे सकते हैं। टमाटर केचप लगा लेंगे जैसे पहले लगाया था। ये बहुत ही आसान रेसिपी है, ये 2 मिनट में तैयार हो जाती है। आप अपने बच्चों को ये लंच में भी बना के दे सकते हैं। और हम इस पर टमाटर केचप पहले ऐड कर देंगे। खीरा डालते हैं। पहले हमने डाला था इसमें चिकन जो फ्राई किया था वो डालते हैं। बहुत ही
ये बना के खा सकते हैं। ज़बरदस्त सा मेरा बर्गर तैयार हो गया है। ये 2 मिनट में तैयार हो जाता है। ये बहुत आसान सी रेसिपी है। अगर आपको